एनिमल मूवी ने आते ही बॉक्स ऑफिस पर आग लगा दी, लेकिन इसके पीछे छुपे हुए कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जो आप नहीं जानते। सबसे पहले, रणबीर कपूर जिस मशीन गन को फिल्म में चलाते हैं उसका वजन 500 किलो से भी ज्यादा था, जिसे 100 कारीगरों ने मिलकर बनाया था और इसकी कीमत करीब 1 करोड़ रुपए थी। इस फिल्म का ओरिजिनल वर्जन 3 घंटे 49 मिनट का था, जिसे डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने एडिट करके 3 घंटे 21 मिनट का कर दिया, जो आज के टाइम पर भी एक लंबा ड्यूरेशन है। इस मूवी का अर्जन वैले गाना इतना पावरफुल था कि डायरेक्टर ने तय किया कि डब की हुई भाषा में भी ये गाना पंजाबी में ही रहेगा, ताकि इस गाने की जो असली फील है वो बरकरार रहे। बॉबी देओल का स्क्रीन टाइम सिर्फ 15 मिनट का था, लेकिन उनकी एंट्री, एक्सप्रेशन और प्रेजेंस ने लोगों को दीवाना बना दिया।